एक तो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ऐसे सोशल इमोशन सामने जिन्होंने इस कॉन्फ्रेंस को दुनिया तक पहुँचाया है। मैं उन तमाम बेटों और बहनों उन दुनिया इसको शाप करने वालों को बहुत अजीब मुबारकबाद दें। अल्लाह पाक इस कॉलेज को कबूल करे। दूसरा, ये लाखों का इज्तिमा सुंदर नजर आ रहा है, बेटों का, बेटियों का, भाइयों का, बहनों का, अल्लाह पाक की मदद के साथ कामयाबियां और कामयाबियों को देते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप दुआ फरमाएं मेरी फोटो जानी चाहिए।